अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज हम जो है ना स्पॉट डॉग की हंटिंग करेंगे। मौसम भी काफ़ी अच्छा है, क्लाउडी मौसम है, तो इंशाल्लाह आगे चलते हैं, देखते हैं हमें डॉग मिलते हैं या नहीं मिलते। जो भी हमें मिला डॉग तो इंशाल्लाह कंफर्म है, तो उसका शिकार हम करेंगे। बाकी जो भी परिंदा आ गया है हंट करेंगे। आखिर में चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू। अकबर व्यूवर्स, अभी हमने वहाँ एक हिट किया। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है, वहाँ तारे बैठी हुई थी। अभी मैंने हंट किया वहाँ पे, बिल्कुल डेड शॉट था, वहाँ गिर गई। अभी हम जाकर उसे ढूंढते हैं, उसे रिसीव करने जा रहे हैं। अकबर नाज़रीन, यहाँ दो डाव बैठी हुई थी, तो मैंने दोनों को हिट किया। एक तो डेड शॉट थी और एक को बिल्कुल जो पहले वाले से शराब पार हुआ, तो उसको मामूली सा टच हुआ है। एक यहाँ गिरी है और एक वहाँ जाके बैठी। हम दोनों को रिसीव करने जा रहे हैं। अल्लाह अकबर। नाज़रीन, यहाँ अभी तार पे एक बैठी थी, दो बड़ी डाव। तो एक हिट किया, वो नहीं लगा। दूसरा हिट किया बैलेट, वो उसको बिल्कुल टच हुआ है। अभी हम वहाँ जाकर इसे रिसीव करने जा रहे हैं। अल्लाह अकबर। नाज़रीन, ये डाव मैंने वहाँ हिट किया है। कैमरामैन ने इसकी वीडियो नहीं बनाई और मैंने कैमरामैन से इसकी वीडियो बनाने की कोशिश की। जब मैंने बुलेट को फायर किया तो स्टैंड गिर गया, इस तो वीडियो क्लियर नहीं है। तो ये मैंने रिसीव कर लिया। तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा शॉट है, बिल्कुल इसके गले पे लगा है। अकबर। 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 वीवर्स, इस परिंदे के पीछे मैं 3 सीज़न लगा रहा, 3 सीज़न। ये बड़ा स्टारलिंग है। एक छोटा स्टारलिंग आता है, दो ढाई महीने के बाद वो आता है, लेकिन ये बड़ा स्टारलिंग है। ये यानी कि तीसरा साल स्टार्ट है। 3 साल के बाद मैंने इसको हिट किया। बड़ा शरारती परिंदा है और आखिर मैंने कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने जो है ना मुझे अपने कोशिश में कामयाब किया। तो ये मेरे हाथ में आज मैं बड़ा खुश हूँ इंशाअल्लाह।
फिर इन्हें शॉट मिला है, वो पहले वाला रिकवर हो गया, अब सेकंड की बारी है। अल्लाह अकबर।